द्वितीय विश्व युद्ध में जंग सिर्फ हथियारों से नहीं, दिमाग से भी लड़ी जा रही थी। ब्रिटिशों ने एक टाइपराइटर के अंदर बंदूक फिट कर दी और उसका ट्रिगर एक खास बटन से जोड़ दिया। जब एक जर्मन लेखक ने जनरल के सामने बैठकर प्रेम पत्र लिखना चालू किया और वही बटन दबाया तो अचानक गोली चली और जनरल भगवान को प्यारा हो गया। इसका जवाब जर्मनों ने भी चालाकी से दिया। उन्होंने लोहे का ढांचा बनाकर उस पर पेड़ की छाल चिपका दी ताकि वह बिल्कुल असली पेड़ जैसा लगे। उस नकली पेड़ के अंदर छिपकर वे ब्रिटिश सेना पर अचानक हमला करने लगे, लेकिन ब्रिटिश भी पीछे हटने वाले नहीं थे। उन्होंने एक मरे हुए चूहे के अंदर विस्फोटक भरकर उसे जर्मन बॉयलर रूम के पास फेंक दिया। जर्मन सैनिकों ने उसे अग्नि संस्कार देने के लिए आग में डाल दिया और कुछ ही सेकंड में जोरदार धमाका हो गया। चूहे के साथ उनको भी मुक्ति मिल गई।